औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू अपना टीवी चैनल। सब भाइयों को अपना टीवी चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि मेरे भाई सब खैरियत से होंगे। तो मेरी आज की वीडियो का टॉपिक मेरे भाइयों पहले की तरह आपने थंबनेल पे तो देख ही लिया होगा, लेकिन मेरी आज की वीडियो का टॉपिक जो मेरे भाई ज़्यादातर तो मर्द हज़रात जो कि खराटों की बीमारी में मुब्तला हैं, कोई भी रिश्तेदार या कहीं मेहमान जाएं या कोई घर आए तो जब रात को सोने का टाइम होता है तो सभी का एक ही होता है कि यार इनके पास नहीं लेटना या इनके करीब नहीं लेटना, क्योंकि ये खराटे लगाते हैं और हमें रात की नींद भी ख़राब कर देते हैं। तो आम ये मसला शादीशुदा हज़रात को होता है, क्योंकि उनकी वाइफ मिसेज हज़रात जो कि कहती है कि आपके रात के खराटे सुन सुन के हमको सारी रात नींद नहीं आई। तो मेरे भाइयों, इसकी जो 2 या 3 वजूहात हैं वो आप खुलासा कर लें। इसकी पहली वजूहात क्या है कि आपके वज़न का बढ़ जाना। वज़न के बढ़ने के साथ साथ जो इसकी दूसरी वजूहात है वो है कि आपकी गर्दन की जो हिस्सा है ये छोटी हो जाती है और इसमें चर्बी जो है ना वो बढ़ जाती है। जब चर्बी बढ़ती है तो सांस में रुकावट का ज़रिया बनती है और सांस में रुकावट के साथ साथ फिर ये खराटे आना स्टार्ट हो जाते हैं। और तीसरी चीज़, बादी चीज़ें खाने के साथ साथ खुश्की जब पैदा होती है आपके नाक में, जब खुश्की पैदा होती है ये हड्डी के अंदर, और इस वजह से भी जब आपकी ये जो सांस है ये सही वेन में नहीं आती तो आपको खराटे की सूरत पैदा होती है। तो मैं आज को आपको टोटके बताने जा रहा हूँ, क्योंकि नुस्खा नहीं टोटका इस्तेमाल करें। ये मेरे आजमूदा टोटके हैं, कभी कभी ये काम कर भी जाते हैं और कभी किन मरीज़ों पे नहीं करें तो मैं माजरत चाहता हूँ। तो आपने सबसे पहले जो है ना खुश्की का इलाज मैं आपको बताने लगा हूँ। बादी चीज़ें खा करके खुश्की हो जाती है तो आपने क्या करना है कि रात को सोते वक्त सरसों का तेल, आपने सरसों का तेल लेना है और उसको सरसों का ले लें या जैतून का ले लें, दोनों ही तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने ये दोनों में से एक तेल जो सिलेक्ट किया होगा उसको आपने ये छोटी फिंगर के साथ नाक में लगाना है और अच्छी तरह तर कर देना है। तो इंशाल्लाह पहली अगर खुश्की की वजूहत हुई तो दूर हो जाएगी। और दूसरी चीज़ कि अगर ये चर्बी बढ़ गई है और ये मसला है गले का इन्फेक्शन है तो आपने क्या करना है कि आपने रात को सोते वक्त दूध के साथ 3 अदद काली मिर्च वो आपने इस्तेमाल करनी है। और अगर फिर भी इसके अलावा हटकर भी आपको कोई मसला है जिसकी वजह से आपको खराटे आते हैं तो आप अपने खुराक की मिकदार में वो लाल मिर्च जो है ना वो ज़्यादा कर दें, बढ़ा दें लाल मिर्च की मिकदार, जिससे कि से आपके मुंह में ना लुआब पैदा होगा। तो आपको बेहतर लुआब जब पैदा होगा तो आपकी वेन तर रहेंगी, जब ये तर रहेंगी तो आपको खराटों का मसला नहीं होगा। उम्मीद है कि मेरे भाइयों को मेरी आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो मेरे भाइयों मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें, और नेक्स्ट वीडियो तक भी अपने भाई को अपना टीवी चैनल की जानिब से इजाज़त दें। अल्लाह।